हेलो गाइस, तो कैसे हो आप सब। उम्मीद है कि आप सब अच्छे हो गए। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल ए टू जेड कार सर्विस ऑफिशियल। दोस्तों फिर से आज हूँ एक और नई वीडियो के साथ में। और ये जो गाड़ी है ये वोल्क्सवैगन पोलो है। और इसमें प्रॉब्लम क्या है, इसमें प्रॉब्लम है मिसिंग की और वाइट स्मोक और नॉकिंग की जो है इसमें आवाज़ आ रही है इंजन की। जैसे इंजन के अंदर कुछ टूट जाता है कट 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 करके। तो मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ आपको। और भाई पिकअप भी इसका बहुत ज़्यादा डाउन है। तो ये स्टार्ट होगी। अभी जैसे हम इसमें एक्सीलेटर देंगे तो ऐसा महसूस होगा जैसे इंजन के अंदर कुछ टूट गया है। मैं बाहर दिखाता हूँ आपको इंजन के पास जाकर। मैं थोड़ा राइस करो, राइस राइस बड़े। हाँ तो भाई देखो वाइट स्मोक कितना आ रहा है इसमें। वाइट स्मोक भी बहुत ज़्यादा आ रहा है इसमें। और लॉकिंग की भी जो है आवाज़ है इसमें। देखो इंजन किस तरीके से हिल रहा है और इंजन के अंदर ऐसा लग रहा है जैसे कुछ टूट गया है। और इंजन जो है झटके भी मार रहा है इसका। तो अब हम क्या करेंगे, गाड़ी ऑफ करो। तो अब हम क्या करेंगे, इसके जो इंजेक्टर है ये वाले, इसके इंजेक्टर जो है चारों निकालेंगे। और चारों इंजेक्टर निकाल के इसके जो इंजेक्टर है वो रिपेयरी को भेजेंगे, रिपेयरी करा के डालेंगे इसमें। और उसके बाद डालने के बाद क्या कंडीशन है मैं दिखाता हूँ आपको। तो भाई इंजेक्टर खोलने की जो वीडियो मैं बना नहीं पाया क्योंकि जो है काफ़ी टाइम हो गया था और दूसरी भी गाड़ी में मुझे काम था। तो इंजेक्टर जो है मैंने खोल के जो है इसके रिपेयरी को भेज देते हैं। अभी ये रिपेयरी होके जो है आ गई है हमारे पास में। अब जो है मैं इंजेक्टर को इस गाड़ी में फिटिंग करता हूँ और फिटिंग करके आपको दिखाता हूँ कि प्रॉब्लम सॉल्व हुई है कि नहीं। जहाँ तक मेरा अंदाज़ा प्रॉब्लम सॉल्व ही हो जाएगी क्योंकि इंजेक्टर में फॉल्ट था। इंजेक्टर की जो जेड आती है, जेड जाम थी इसकी अंदर की। तो इंजेक्टर डालता हूँ और दिखाता हूँ आपको स्टार्ट करके। तो भाई इंजेक्टर तो मैंने इसके फिटिंग कर लिया, स्टार्ट कर एक बार। तो इंजेक्टर जो है मैंने इसमें कम्प्लीटली फिट कर दिया और अभी प्रॉब्लम तो कुछ नहीं। एक बार रेस कर और एक्सीलेटर दे। तो भाई जैसे पहले एक्सीलेटर देने में मिसिंग की प्रॉब्लम थी और मिसिंग भी नहीं है अभी इसमें। और इंजन का जो साउंड है बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो गया है। तो भाई मिसिंग की जो प्रॉब्लम है वो भी ख़त्म हो गई इसकी। और पिकअप का इशू है वो भी ख़त्म होगा। और जो इसमें स्मोक आ रहा था पहले, अभी स्मोक भी नहीं आ रहा है। और नॉकिंग की आवाज़ भी जो है अब नहीं आ रही है इसमें। पहले वाइट आ रहा था, अभी थोड़ा ब्लैक आ रहा है। इसका पहले वाइट आ रहा था, अभी थोड़ा ब्लैक आ रहा है। तो भाई जैसे पहले नॉकिंग की आवाज़ जो है बहुत ज़्यादा आ रही थी, अब इसमें नॉकिंग की आवाज़ नहीं आ रही है। तो भाई मिसिंग की जो प्रॉब्लम थी वो भी ख़त्म हो गई इसमें। और जो इसमें मिसिंग ये पिकअप का इशू था वो भी ख़त्म हो गया। और जो वाइट स्मोक आ रही थी वाइट स्मोक भी ख़त्म। और भाई जो इसमें नॉकिंग साउंड आ रहा था अभी नॉकिंग साउंड भी नहीं है इसमें। हो गया। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए बाय बाय।